खाने के बारे में तो ओपिनियन सबके होते हैं, भाई थोड़ा ये कम है, पहली बार बनाया है, ऐसा प्रिपरेशन तो कभी ट्राई नहीं किया। पर अब मेरे घर में सिर्फ दो ही ओपिनियन है, वाह और वाह वाह, क्योंकि मेरे घर में खाना मेरा एक्सपर्ट कुक बनाता है। सैमसंग माइक्रोवेव का ट्रायो टेक्नोलॉजी विद 3-वे कुकिंग खाने को डीप और इवनली कुक करे और दे परफेक्ट टेस्ट। नया सैमसंग माइक्रोवेव, मेरे घर का एक्सपर्ट कुक।